हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और ये देखिए, जो चीज़ें मैंने ली थी, शॉपिंग की थी इतने दिनों तक, उनको अनबॉक्स करने का टाइम आ गया है फाइनली। क्योंकि मैं जा रही थी इन चीज़ों को रखने, डेकोरेट करने। तो मैंने सोचा कि मैं पहले अनबॉक्सिंग वीडियो ही बना लेती हूँ एक। तो ये देखिए, फ्लावर पॉट। और हाँ, इसमें से कोई भी चीज़ ऑनलाइन मार्केट की नहीं है। मैं हमेशा से बिलीव करती हूँ कि मार्केट में जाके एक्सप्लोर करके और थोड़ी सी बार्गेनिंग करके आपको लेना चाहिए। ऑनलाइन मार्केट में वो मज़ा नहीं है। तो यस, ये है दो का पेयर मूर्तियाँ। और इनमें से कोई भी चीज़ रिटेल शॉप या रिटेल मार्केट की नहीं है। एक दो चीज़ें होंगी मे बी, बट एवरीथिंग इज़ ऑफ होलसेल मार्केट। चाहे वो मूर्ति हो, फ्लावर्स हों, और ईच एंड एवरीथिंग। तो ये देखिए, ये अभी आपने देखा दो मूर्तियों का सेट, और ये कैमल सेट है 5 का। और छोटे से बड़े साइज तक के हैं। और ये फ्लावर पॉट है, ये रिटेल शॉप का है। मैं मार्केट गई थी, मेरी नज़र पड़ी, मुझे अच्छा लग गया तो मैंने ले लिया। और बहुत सुंदर था ये। ब्रास में है आई थिंक, आई डोंट नो द मटेरियल, बट बहुत सुंदर लगा मुझे। और फिर ये नेक्स्ट है, ये इससे पहले जो हम वो स्टूल पे रखते थे, वो फ्लावर्स का होता था, एक गोल सा बोल। बट वो थोड़ा सा पुराना हो गया, तो मैंने कहा जो ट्रेंड में है वो लेते हैं फिर। ये भी होलसेल मार्केट का है। और फिर ये है स्टारलाइट्स। अब तक मैं स्टारलाइट्स कभी नहीं लेती थी, बिकॉज मुझे ये लगता था कि वो अच्छी नहीं लगती। बट मैंने औरों के घर में देखा तो इट वॉज लुकिंग नाइस, तो मैंने भी ले ली। एक तो ये पॉली बैग्स है ना, इतने ज़्यादा परेशान करते हैं, भूलने का नाम ही नहीं लेते हैं। और ये देखिए, ये है एसी कवर। यस, ये भी होलसेल मार्केट का है। दिल्ली में रह के आपने रिटेल शॉपिंग की तो इट इज़ नॉट वर्थ इट। तो मैं हमेशा गो थ्रू करती हूँ होलसेल मार्केट का। और ये है एसी कवर। यस, स्प्लिट एसी कवर्स। और ऐसे कवर्स बहुत मुश्किल होते हैं मिलना। मैंने नॉर्मली वो ब्लैक कलर वाले कवर्स ही देखे हैं मार्केट में, और ये सब ऑनलाइन देखे थे। बट येस, आई गॉट इट फ्रॉम होलसेल मार्केट। अगर आप लोगों को जानना है तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। अदरवाइज़ आप लोग मुझे इंस्टा पे डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हैं। ओके, एंड दिस इज़ द वुडन रनर, जो आई थिंक अभी ही आया है। इससे पहले मैंने नहीं देखा है, बिकॉज़ आए दिन मैं विज़िट करती रहती हूँ मार्केट। तो यस, ये लेना तो बनता था, और ये मैंने लिया है। इसकी प्राइस मैं अगर आपको बताऊँ तो जस्ट 250 रुपीज़ है। यस, जस्ट 250 रुपीज़, और बहुत मुश्किल है मिलना। नेक्स्ट इज़ दिस वाटर सेंसर दिया। यस, पहले मुझे लगा ये जल नहीं रहा, मेरा पचका हो गया। देन मैंने ध्यान से देखा तो वो जल रहा था। यस। इसके भी मैंने 4-5 पैक्स लिए थे। और फिर है ये मूनशाइन। ये तो आप समझ ही गए होंगे। यस, वो क्या बोलते हैं, आई डोंट नो एक्चुअली, बट वो जो फायर गन होती है ना, वो ये भी मैंने होलसेल मार्केट से लिया है। यस, और ये मुझे जस्ट 200 और 250 का पड़ा है, विद इट्स इनर बॉम्ब्स जो इसके अंदर हम फिट करते हैं उसके साथ। और ये है डमरू स्टूल। यस, ये भी होलसेल मार्केट का है। और आई एम रिपीटिंग अगैन एंड अगैन, मेरी एक भी चीज़ वो फ्लावर पॉट के सिवा कोई भी चीज़ रिटेल मार्केट की नहीं है। और ये इतनी टाइट पैकिंग के साथ दिया था इन्होंने। बट यस, इसका लुक है ये। फुल वीडियो जब मैं दिखाऊंगी आपको, तब आप देख लीजिएगा इसका फाइनल लुक कैसा आता है। भारी भी था बहुत। यस, इससे पहले मल्टी कलर्स का चलता था, तो वो था हमारे पास, फिर वो मैंने डिस्कार्ड कर दिया और ये न्यू ले लिया। एंड देन कम टू द फ्लावर्स। तो ये कुछ फ्लावर्स लिए हैं मैंने। फ्लावर्स पे तो दिल्ली आ जाता है मार्केट में जाके। और ये रिटेल शॉप का है। यस, ये फ्लावर्स रिटेल शॉप के हैं। लेट मी शो यू वन।
2 and 3। यस, ये 3 कलर्स लिए हैं और 2 और लिए हैं। वेट वेट यस, ये 2 और लिए हैं। ये पेस्टल शेड्स हैं, वो चमक धमक वाले नहीं हैं, सोबर से हैं। यस, एंड देन इट कम्स टू द लटकन्स एंड यस, तो ये बहुत ही सुंदर नेट की है। ये देखिए, ये मैं लगाऊंगी तो आपको फुल वीडियो में, फुल व्लॉग्स में देखने को मिलेंगी। और जल्दी जल्दी ओपन करो। और ये है कुशन कवर। ये मैंने रनर्स और एसी कवर के साथ ही लिया था। यस, हमारे सोफ़े का कंट्रास्ट है ये कलर, तो इसलिए मैंने ये कलर लिया। एंड देन कम टू दीज लटकन्स। ये स्मॉल स्मॉल लटकन्स हैं जो मैंने ली। इनके मैंने 2-3 पेयर्स लिए थे, मतलब डिफरेंट डिफरेंट 2-3 पेयर्स। ये सब भी होलसेल मार्केट का है। एंड नेक्स्ट कम टू लास्ट बट नॉट द लीस्ट दिस बेडशीट। तो येस, बेडशीट एक्चुअली मैंने एक और बेडशीट ली थी, बट वो आपको व्लॉग में देखने मिलेगी बिकॉज वो मैंने बेड पर बिछा दी थी। एंड येस, ओके, वीडियो अच्छा लगी तो लाइक कीजिएगा और बाय बाय, लव यू ऑल, हैप्पी दिवाली इन एडवांस।